हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका छोटा दोस्त सुमित और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल मोदी। तो फ्रेंड्स, आज का न्यू वीडियो जिसमें हम दिखाने जा रहे हैं कि हमने कैसा कैसा वायरिंग किया। तो फ्रेंड्स, बने रहे आप वीडियो पे और फिर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। तो फ्रेंड्स देखिए ये घर में कैसा कैसा काम हुआ। तो फ्रेंड्स देखिए ये पंखे का है और फिर ये लाइट का है और ये नाइट बल्ब का है और फिर ये जैसे ये 12 मॉडल का और फिर ये टीवी बोर्ड है। तो फिर मैं अगला रूम को घुसा। फिर देखिए ये फिर हॉल का डिजाइनिंग मैंने कैसे कर दिया है और हॉल का डिजाइनिंग करने के बाद फिर देखिए क्या खतरनाक हॉल का डिजाइनिंग है। और हॉल का डिजाइनिंग करने के बाद फिर मैंने एक अगला रूम में घुसा तो उसमें भी सेम पोजीशन दिया हुआ है। और फिर फ्रेंड्स वैसे ही मैं अगला रूम में घुसा और फिर ये 12 मॉडल का बोर्ड दे दिया है और फिर वैसे ही ये ये नाइट बल्ब का है और ये पंखे का है और ये बल्ब का है। और फिर अगला रूम देखिए और फिर देखिए ये मेरे फ्रेंड्स ये मिस्त्री जी हैं। तो मिस्त्री जी को इतना देख ले। और फिर फ्रेंड्स ये किचन रूम का डिजाइनिंग मैंने कैसे किया। किचन रूम के लिए ये इंडक्शन का बोर्ड दे दिया है और इसके ऊपर एग्जॉस्ट फैन कर दिया है और फिर ये बल्ब है और फिर ये है मेन बोर्ड। और फिर फ्रेंड्स मैंने जैसे ही आगे निकला और फिर ये है ये हॉल का ये जो स्विच सॉकेट है और फिर ये मेन एमसीबी है, यानी ऊपर फ्लोर का पूरा मेन एमसीबी यहीं से चालू है। और फिर फ्रेंड्स ये फिर बाथरूम का डिजाइनिंग मैंने कैसे किया। बाथरूम में तो केवल 2 ही बल्ब दे दिया था, इसने बोला ही नहीं कि हमें इन गीजर का कुछ। और फिर अगला है ये हॉल का पूरा डिजाइनिंग। वाह क्या खतरनाक। ये फुट लाइट भी लगा के रखा है फ्रेंड्स, देख लो फुट लाइट कितना अच्छा ग्लो कर रहा है। और ये सब सारा सीपीएल का स्विच सॉकेट है। सीपीएल का स्विच सॉकेट